I am your Neval sir. How are you today? Okay, now we are going to start the chapter number 3. Already we continuous. Okay, in a previous lecture we learn about some formulas, right, and some questions arise. Now more same type of question. Okay, in this lecture we solve. Right. Okay, the question number 1 here is a. First, cos theta is equal to, right, here the cos theta. So, cos theta is equal to under root 3 by 2, right, here. But, okay, so theta lie in the second quadrant. So, second quadrant, that means, we know that second quadrant matlab pi by 2 less than theta less than pi. So, in second quadrant, sine and cos x are positive and remaining are negative. So, cos is a, okay, root 3, but sidhi baat hai. So, that's why it is minus under root 3 by t, right? So, first use the, okay. So, therefore, sec theta is equal to minus 2 upon under root 3 because is equal to 1 upon cos theta. Understand? Okay, and in second quadrant, sec is also negative. Now, we use that. Sec theta, right? So here the tan squared theta is equal to 1. Okay, here kya aega? Sec squared theta minus 1. Put the value of sec minus 2 upon under root 3 square minus 1. So 2 square 4 by 3 minus 1. So 4 minus 3 by 3 is equal to 1 by 3. But this is the tan square theta. So therefore tan theta is equal to 1 upon under root 3. Right? But in second quadrant, okay, tan also negative. So you put here minus 1 upon under root 3. Okay. Again, cot theta is equal to 1 upon tan theta. So therefore 1 upon, so minus under root 3. Right? Okay. Now, cot mil gaya hai, so we use the cos x square theta is equal to 1 plus cot square theta. Understand? Right? Hume 10 minus 1, so cot kita mila? Root 3. Okay? 2 square is equal to 4, so 4 minus 3, the sec square theta minus 1. Okay, clear? Now, here the 1 plus minus under root 3 square. So therefore 1 plus 3, we got 4. So therefore cos sec theta is equal to 2, right? But 2 means second quadrant, sin and cos sec positive. So you put here positive, so cos sec theta is equal to 2. So cos sec theta 2, right? So sin theta is equal to 1 upon cos sec theta. So therefore 1 by 2, this is also positive. Chalo, clear bacho? It's a very simple, okay? And then we solve it, right? So by practicing, we solve another this kind of sum. Now question number 2. Let's copy that please. Question 2. Sin x is equal to minus 2 under root 6 upon 5. Okay, then find x lies in second third quadrant, sorry. Okay, then find the values of the cos and cot theta. Cos theta and cot theta. Right. Now question 2. In question number 2. Okay, first, in question number 2, here the sin theta, I want love sin x, minus 2 under root 6 by 5, means, okay, in which quadrant? Third quadrant, that means pi less than x less than 3 pi by 2, it's a third quadrant, right? Pi 2, 3 pi by 2 is a third quadrant. In third quadrant, tan and cot is positive, all as t c, so t matlab tan and cot is positive and remaining are negative. Okay, so here the is simply that sign is given. Now cosec theta, so cosec x is equal to 1 upon sin, so 1 upon sin, that means minus 5 upon 2 under root 6. Got it? Okay, now cosec, so now we need cot. So cot theta, okay, so cot square x is equal to cos x square x minus 1, right? So therefore cot square x is equal to cot minus 5 2 under root 6 whole square minus 1. So therefore
25, 2, 4, and 6, 4, the 24 minus 1, right? Okay, so 24 minus 1 upon 24, right? So this is the cot square x. So therefore, cot x is equal to, तो cot x है, तो क्या करेंगे? 24, तो 24 मतलब root 4, 6 जा, right? 4, 6 जा, root ले लो, तो क्या हो जाएगा? 2 under root 6, right? Okay, so therefore, you put here cot 2 under root 6, okay? 1 upon 2 under root 6, but 10 and cot is positive in third quadrant, so answer is positive. Now, 10, so 10x is equal to 1 upon cot x, right? Bacho, so 1 upon 10, kya ho jayega? Positive 2 under root 6, so I need, sec square x is equal to 1 plus 10 square x, right? So 1 plus 10 kitna hai? So 2 under root 6 square. So 1 plus 24. So sec square x is equal to 25. So sec x is equal to minus 5. Why we take minus? Because third quadrant, right? So cos x is equal to 1 upon sec. So is equal to minus 1 by 5. Chalo, clear? So you find the all the remaining ratio. Understand? Okay. Now, question 3. Cos x is equal to minus 15 by 4. Why this one is negative? Because pi by 2 less than x less than pi. Which quadrant? Pi by 2 minus x minus pi. Pi by 2 to pi, second quadrant. In second quadrant, cos always negative. Sec negative, tan negative, cot negative. Only positive terms, only two. Which one? Sin and cos x. Okay. Third question, right? So in third question, cos x is equal to minus under root 15 by 4. Here, pi by 2 less than x less than pi. Matlab x lies in second quadrant. Okay, so now again, so sec theta, yani sec x is equal to minus 4 upon under root 15. So 10 square x is equal to sec square x minus 1. So therefore, 10 square x, right? Sec. So sec minus 4 upon under root 15, whole square minus 1, 16 upon 15 minus 1. So minus 1, so 1 by 15, it is the 10 square x. So 10x, that means, so 10x is equal to 1 square root 1 and under root 15 as it is. Right, but in the which quadrant? Second 10 is negative. Because sine positive and cos negative, so that's why. Again, cot x is equal to 1 upon 10x, right? So, minus under root 15. Why negative? Because in also in second quadrant, right? Okay, now cot is given. Okay, so cos x square x. Sorry, identity use kar lenge. So, either aa jayega 1 plus cot square x, right? So, 1 plus minus under root 15 whole square. So we got 1 plus 15, so 16, right? Cos x square x. So therefore, cos x is equal to 4. Positive and negative, so we take positive. Right, now sin x. So sin x is equal to 1 upon cos x. So therefore, 1 by 4, this is also positive. So look, clear, we find all the ratio, remaining ratio. Okay, so this pattern is, I think you clear in your mind. Now question number 4. If sec x is equal to minus 2, okay, and pi less than x less than 3 pi by 2, that means the x lies in a which quadrant? Pi to 3 pi by 2? Third quadrant, clear? In third quadrant, 10 and cot positive and remaining are, yes, negative. Very good. Now, fourth one. Now in fourth, so for if sec x is equal to minus 2, where x lies,
pi less than x less than 3 pi by 2. That means third quadrant. Pi 2, 3 pi by 2, third. Now, cos x is equal to, in third, 10. So, 1 upon sec x. 1 upon sec x, that means the minus 1 by 2. Chalo, clear? Now, sec is given. So, 10 square x is equal to, 10 square is equal to sec square x minus 1. So, minus 2 square minus 1. 4 minus 1, that means 3. It is a 10 square x. So, therefore, 10 x is equal to under root 3. Positive or negative? So, in third quadrant, pi 2, 3 pi by 2, third. Third in 10, positive. So, 10 is positive. So, therefore, cot x. So, cot x is equal to 1 upon 10 x. So, therefore, 1 upon under root 3. Chalo, clear? We find cot. So, easily find the cos x square x is equal to 1 plus cot square x. This is the identity. Understand? Okay. So, 1 minus cot. Cot is 1 upon 3. 1 upon under root 3 square. So, therefore, 1 plus 1 by 3. Take the LCM. 3 1 jar 3 plus 1. 4 by 3. This is the cos x square x. So, cos x is equal to, okay, 2 upon under root 3. Negative or positive? So, second quadrant, pi 2, third quadrant, cos x is negative. Now, cos x find. Okay, so sin x is equal to 1 upon cos sec x is equal to minus under root 3 by 2. Clear? Bacho? So, it is the very easy to solve now. Because your concept is clear. Understand? So, please copy that. So, prove that wale sum hum log abhi solve kar rahe hai. Right? So, ye sare sums jo hai hum log tabulate value use karke karenge. Okay? So, hume pata hai ab to sari values kiski tabulate values. Okay? Chalo, first question kya hai? Okay? Internally hume ab fir uske upar se hum log answer layenge. Chalo, let's start first question. Question 1, right? Question 1 is a sin square pi by 6 plus cos square pi by 3 minus 10 square pi by 4 is equal to 1 by 2. So, LHS, that means sin square pi by 6 plus cos square pi by 3 minus 10 square pi by 4. All made, matlab all values in a radian form. So, sin pi by 6 means sin 13. So, sin 13 1 by 2 square, right? Plus cos pi by 3, 60, cos 16. Again, 1 by 2. Understand? Okay. Now, minus 10 45, pi by 4, 45. So, kya hota hai? 1. Understand? Sure? So, 1 by 4. Right? 1 by 4 plus 1 by 4 minus 1. So, therefore, 2 by 4 minus 1. So, 1 by 2 minus 1. That means, right. So, therefore, here we got minus 1 by 2. Yes. So this one is minus 1 by 2. Right. So, therefore, 1 by 2 minus 1 by 2 is equal to RHS. Understand? Okay. So, hum log yahan pe kya kar dete? Change minus 1 by 2 hai. Kya hai? Minus 1 by 2. चलो क्लियर बच्चों, ये समझ में आ गया क्या किया? खाली टैबुलेट वैल्यू पुट किए और कुछ नहीं किया. अंडरस्टैंड? ओके. नाउ क्वेश्चन नंबर 2. सो क्वेश्चन नंबर 2, सो क्वेश्चन नंबर 2 दैट मींस 10 स्क्वायर पाई बाय 3 प्लस 2 cos स्क्वायर पाई बाय 4, okay, plus 3, okay, sec square pi by 6 and plus 4 cos square pi by 2. Understand? Okay, this is the LHS. So, we need how much? 8. So, aram se hum log value put karte jayenge. 10 pi by 3, matlab 10 16. So, 10 16 hota hai root 3 square, right? Tabulate value. Plus 2 cos pi by 4, 45. Cos 45, 1 upon root 2. So, into 1 upon under root 2 whole square plus 3 sec pi by 6. Pi by 6 matlab 30. Sec 30. Sec 30 ko yaad nahi rakhna hai matlab. To kya karoge? Cos 30. Cos 30 kitna hai? Root 3 by 2. Right? So, root 3 by 2 ka ulta kar do. So, 2 upon under root 3 square ho gaya.
प्लस कॉस पाई बाई टू, तो 4 इंटू कॉस पाई बाई टू, साइन पाई बाई टू 1 है तो कॉस पाई बाई टू क्या होगा 0, राइट ओके, रूट 3 स्क्वायर डेट मीन्स 3, प्लस हियर द 2 इंटू 1 बाय 2 प्लस 3 इंटू 4 बाय 3 एंड प्लस 0. नाउ 3, 2 2 कैंसल प्लस 1, हियर 3 3 कैंसल तो प्लस 4, 4 प्लस 4 डेट मीन्स 8, 8 इज इक्वल टू आर एच एस, अंडरस्टैंड ओके. तो दे ऑल आर द इन द टेबुलेट वैल्यूज ओके एंड वी प्रूव दैट एल एच एस इज इक्वल टू आर एच एस. क्लियर ओके. नाउ क्वेश्चन नंबर 3, ओके क्वेश्चन नंबर 3, सो साइन पाई बाय 6 इंटू कॉस 0 प्लस साइन पाई बाय 4 इंटू कॉस पाई बाय 4, राइट प्लस साइन पाई बाय 3 इंटू कॉस पाई बाय 6, ओके वी नीड 7 बाय 4 आंसर. सो एल एच एस साइन पाई बाय 6, साइन पाई बाय 6 मतलब साइन 30, साइन 30 कितना होता है 1 बाय 2 एंड कॉस 0 1, ओके साइन पाई बाय 4 45 मतलब साइन 45 इंटू कॉस 45, सो 1 अपॉन रूट 2 इंटू 1 अपॉन रूट 2 प्लस साइन पाई बाय 3, तो अगेन साइन पाई बाय 3 1 बाय 2 कॉस पाई बाय 6, कॉस पाई बाय 6 सॉरी साइन पाई बाय 3, सो साइन पाई बाय 3 की वैल्यू होती है अंडर रूट 3 बाय 2, वाई बिकॉज साइन 60, साइन 16 रूट 3 बाय 2, कॉस पाई बाय 2 पाई बाय 6 मतलब 13, सो कॉस 13 रूट 3 बाय 2. क्लियर ओके. नाउ सिंप्लीफाई, हियर द 1 बाय 2 प्लस 1 बाय 2 प्लस रूट 3 इंटू रूट 3 3 बाय 4, हाफ प्लस हाफ 1 सो 3 बाय 4, हियर द 4 टेक द एलसीएम 3 4 1 जार 4 प्लस 3 बाय 4 ओके सो बाय 4, सो वी गॉट 7 बाय 4 इज इक्वल टू आर एच एस. क्लियर बच्चों ओके. तो हम लोग आराम से एल एच एस इज इक्वल टू आर एच एस प्रूव कर सकते हैं अगर टेबुलेट वैल्यू में मिस्टेक ना हो तो ओके. चलो देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 4 ठीक है उसी तरह. तो उसमें क्या दिया है क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर, चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर 4 ओके. तो क्वेश्चन नंबर 4 में हमारे पास क्या है, तो कि 4 साइन पाई बाय 6 इंटू साइन स्क्वायर पाई बाय 3 ओके प्लस 3 कॉस पाई बाय 3 इंटू 10 पाई बाय 4 इंटू 10 पाई बाय 4 प्लस कॉस एक्स स्क्वायर पाई बाय 2. क्लियर चलो एल एच एस दे दिया है, आर एच एस क्या ला रहा है 4, सो 4 इंटू साइन पाई बाय 6, साइन पाई बाय 6 मतलब साइन 30, साइन 30 कितना होता है 1 बाय 2, साइन स्क्वायर पाई बाय 3, पाई बाय 3 मीन्स 60, साइन 16 अंडर रूट 3 बाय 2 होल स्क्वायर प्लस 3 इंटू ओके प्लस 3 इंटू कॉस पाई बाय 3, कॉस पाई बाय 3 मतलब कॉस 60, कॉस 60 कितना होता है रूट 3 बाय 2, 10 पाई बाय 4 कितना होता है 1, अंडरस्टैंड कॉस पाई बाय कॉस 16 सॉरी 1 बाय 2 कॉस 16 ओके. हाँ तो वैल्यू पुट करने में ध्यान रखना है कॉस सेक पाई बाय 2 कॉस सेक 90, क्यों याद रखूँ तो सीधी बात है साइन 90 कितना होता है साइन 91, तो 1 अपॉन साइन क्या होता है 1 अपॉन साइन 90 कॉस एक 90, तो अभी 1 का 1. चलो क्लियर. नाउ हियर द 2 2 कट सो 2 इंटू 3 बाय 4 प्लस 3 बाय 2 एंड प्लस 1, सो हियर अगेन कट इट सो 3 बाय 2 प्लस 3 बाय 2 एंड प्लस 1, सो टेक द एलसीएम सो 3 प्लस 3 6 बाय 2 प्लस 1, सो 3 प्लस 1 इज इक्वल टू 4 एंड सो इज इक्वल टू आर एच एस ओके. सो नाउ इजीली यू दिस सॉल्व द दिस काइंड ऑफ सम ओके बिकॉज यू नो द टेबुलेट वैल्यू ओके. कॉपी दैट प्लीज. चलो बच्चों अब हम लोग थोड़े पिछली बार हमने सर्कुलर एंगल्स देखे थे राइट, कौन से क्वार्टर में पॉजिटिव नेगेटिव आता है, फिर हमने देखा था साइन पाई मतलब एन पाई था कोई भी, तो क्या है प्रोडक्ट पाई है तो फंक्शन नॉट चेंज
ओके, तो साइन कहाँ कहाँ पे मतलब वो आता था वो हमें देखना था, कहाँ पे जीरो आता था वो वैल्यू हमें पता है, राइट। तो चलो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ दैट ईयर ओके बच्चों, तो जस्ट साइन थीटा प्लस टू एन पाई इज इक्वल टू साइन थीटा, यानी मल्टीपल ऑफ द एनी एन पाई, मतलब एन पाई मतलब एन बिलोंग्स टू जेड, एन बिलोंग्स टू जेड मतलब एनी इंटीजर, एनी इंटीजर मतलब जीरो पॉजिटिव एंड नेगेटिव कोई भी, तो एन की जगह पे आप कोई भी वैल्यू करो, टू पाई प्लस थीटा, तो टू पाई पाई का मल्टीपल है तो फंक्शन इज नेवर चेंज, सो साइन थीटा अगेन कॉस थीटा प्लस टू एन पाई इज इक्वल टू कॉस थीटा बिकॉज पुट एनी वैल्यूज, ओके, सो द थीटा माइनस मतलब टू एन पाई या डजेंट मैटर बिकॉज इट्स वेरी सिंपल यू नो दैट, ओके, के साइन माइनस एक्स इज इक्वल टू माइनस साइन एक्स, ओके, एल ऑल्सो कॉस ऑफ माइनस एक्स इज इक्वल टू प्लस ओके कॉस एक्स, चलो क्लियर, इसीलिए सो टेन थीटा प्लस एन पाई इज इक्वल टू टेन थीटा एंड कॉट थीटा प्लस एन पाई इज इक्वल टू कॉट थीटा, सेक थीटा प्लस टू एन पाई इज इक्वल टू सेक थीटा एंड कॉसेक थीटा प्लस टू एन पाई इज इक्वल टू कॉसेक थीटा बिकॉज साइन कॉस इज अ पीरियडिक फंक्शन सो इट्स पीरियड इज टू पाई, इस पीरियड इज टू पाई, ओके, सिमिलरली कॉसेक एंड सेक क्योंकि साइन और कॉस क्या है पीरियडिक, राइट, सो ऑल्सो द कॉस एंड सेक इज ऑल्सो द पीरियडिक फंक्शन एंड द पीरियड इज ऑल्सो इन टू पाई, सो हियर टू पाई, राइट, एंड टेन एंड कॉट इज ऑल्सो पीरियडिक, ओके, बट इट्स पीरियड इज ओनली पाई, ओके, तो टेन और कॉट का पीरियड पाई है, बाकी सबका कितना है टू पाई है, ओके, और कोई भी कॉन्स्टेंट फंक्शन होता है वो पीरियडिक तो होता है, ओके, बट ओके उसका पीरियड क्या होता है जीरो होता है, क्या होता है जीरो, चलो क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई, बस उसी बेस हमें थोड़े बहुत क्वेश्चन ऐसे सॉल्व करने हैं, चलो फाइंड द वैल्यू ऑफ, इससे पता चले रफ स्केच भी ड्रॉ कर सकते हो, तो फर्स्ट वैल्यू इज द साइन ओके 25 पाई बाय 3, ओके बच्चों, तो हमें तो पाई में कन्वर्ट करना पड़ेगा, आप जानते हो हम लोग जो ड्रॉ करते हैं वो राइट सर्कल यूनिट सर्कल, तो यहाँ पे क्या आएगा साइन, यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ 8 पाई प्लस पाई बाय 3, राइट, वाई, सो हियर 8 पाई मतलब 8 3 जा 24, 24 प्लस 1 25 पाई बाय 3 हो गया सिंप्लीफाई, ओके, अब ये क्या आ गया 2n पाई, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं देखो साइन में बच्चों थीटा प्लस 2n पाई इज इक्वल टू थीटा, तो ये थीटा हो गया, ओके, तो साइन थीटा प्लस ये रहा ना 2n पाई 8 पाई यानी ओके, तो साइन एन पाई कितना है साइन थीटा, तो साइन थीटा मतलब ये आपका थीटा हुआ, तो यू गॉट साइन पाई बाय 3, क्या गया साइन पाई बाय 3, अंडरस्टैंड, तो साइन पाई बाय 3 की वैल्यू कितनी है अंडर रूट 3/2, राइट, अब आप इंडिकेट करो कि समझो मानो कि रफ स्केच बता रहा हूँ आपको, तो ये हमारा 0 से लेके पाई पाई बाय 2 पाई 3 पाई बाय 2 2 पाई, राइट, 2 पाई, समझ रहे हो, यहाँ पे कितना है 8 पाई प्लस पाई बाय 3, तो 2 पाई 4 पाई 6 पाई 8 पाई, राइट, 8 पाई ओके एंड पाई बाय 3, अंडरस्टैंड, सो इन विच क्वार्टर फर्स्ट, फर्स्ट क्वार्टर में ऑल पॉजिटिव, सो दिस विल साइन पाई बाय 3 इज इक्वल टू रूट 3/2 टेबुलेट वैल्यू, अंडरस्टैंड, ओके, नाउ नंबर 2, बिकॉज फर्स्ट पा 2 पाई 4 पाई 6 पाई 8 पाई, अंडरस्टैंड, ओके, नाउ अनदर इज अ कॉस, कॉस 41 पाई बाय 4, क्या है कॉस 41 पाई बाय 4, अंडरस्टैंड, कॉस 41 पाई बाय 4, तो चलो कैसे करेंगे कॉस, तो कॉस भी 2 पाई पीरियडिक है, क्या है 2 पाई मतलब 2 एन पाई, उसका पीरियडिक फंक्शन कितना है 2 पाई है, कितना है 2 पाई, 41 लाना है तो क्या करेंगे 10 प्लस ओके 10 पाई प्लस पाई बाय 4, राइट, 10 4 जा 40, 40 प्लस 1 41 पाई बाय 4, ओके 10 पाई मतलब ओके 2 पाई का मल्टीपल हो गया, राइट, ओके, सो देयर फॉर हियर रीजन क्या होगा, तो सेकंड फॉर्मूला थीटा प्लस 2 एन पाई, यहाँ पे थीटा कौन है आपका पाई बाय 4, तो कॉस है तो कॉस थीटा आता है, तो यू पुट हियर कॉस पाई बाय 4 एंड कॉस पाई बाय इज इक्वल टू 1 अपॉन अंडर रूट 2, राइट, अब आप ये चेक करो, चलो
तो ये आपका पहला फंक्शन जीरो, ये कितना हुआ पाई बाय टू, यहाँ से मैं ले रहा हूँ, चलो जीरो, अंडरस्टैंड, ओके, ये वाला यहाँ से स्टार्ट हुआ, अब ए टू पाई, यहाँ से आएगा वो कितना फोर पाई, राइट सिक्स पाई, एट पाई एंड टेन पाई, ओके एंड पाई बाय फोर, तो दिस वन हियर, तो विच क्वाड्रेंट, फर्स्ट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो क्या होता है पॉजिटिव, क्लियर, अंडरस्टैंड दिस, ओके, नाउ थर्ड वन सिमिलरली, नाउ क्वेश्चन थ्री, टेन माइनस सिक्सटीन पाई बाय थ्री, कितना हो गया माइनस सिक्सटीन पाई बाय थ्री, ओके नेगेटिव है, डजंट मैटर, एंटी क्लॉक वाइज पॉजिटिव एंड क्लॉक वाइज नेगेटिव एंगल्स, अंडरस्टैंड, ओके, सो टेन माइनस सिक्सटीन पाई बाय थ्री, चलो क्या करेंगे, माइनस है सबसे पहले, तो माइनस है तो आप क्या करोगे, इसको ऐसे लिख दो माइनस टेन सिक्सटीन पाई बाय थ्री, राइट, बिकॉज अगर इंडिकेट याद है तो टेन माइनस थीटा इज इक्वल टू क्या होगा माइनस टेन थीटा, क्यों, साइन एक्स क्या होता है माइनस साइन एक्स एंड कॉस पॉजिटिव, तो साइन अपॉन कॉस नेगेटिव हो गया, राइट, इसकी वजह से, तो ये फॉर्म आपको पता है इन दोनों के हिसाब से, चलो ये तो आपने कर दिया, अब माइनस टेन, चलो सिक्सटीन पाई बाय थ्री, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा फाइव पाई प्लस पाई बाय थ्री, अंडरस्टैंड, तो टेन का तो पीरियड क्या है पाई है, तो यहाँ पे लिखा है थीटा प्लस एन पाई, तो ये रहा एन पाई, सो माइनस टेन हो गया ना, ऑड नंबर मतलब वन टू थ्री फोर फाइव सिंगल पाई, राइट, कोई भी हो सकता है टू ऐसा, तो पाई बाय थ्री, राइट, सो टेन पाई बाय थ्री कितना होता है 16, 16 मतलब अंडर रूट थ्री, बट आगे साइन कौन सी है, सो नेगेटिव, ओके, अब आपका एंगल तो नेगेटिव आ रहा है, कहाँ पे आ रहा है नेगेटिव, चेक कर लो, ओके चेक कर लो, पता चल जाएगा 5 पाई, ओके क्या है 5 पाई, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे 2 पाई, 5 पाई, 5 पाई यहाँ पे आएगा आपका, और फिर बराबर क्या है फिर पाई बाय थ्री, राइट 5 बाय थ्री, तो आप कहते हो सर एंटी क्लॉक वाइज, तो एंटी क्लॉक वाइज तो पॉजिटिव आता है, ये क्लॉक वाइज आएगा, राइट, तो ये एंगल ऐसे स्टार्ट होगा वन मतलब 2 पाई, कितना हुआ 4 पाई 5 पाई, ओके एंड दिस 5 बाय थ्री 16, राइट, ओके, तो याद रखो इसमें यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ओके एंडिंग, तो यहाँ पे राइट, तो देखो सेकंड क्वार्टर, सेकंड क्वार्टर में टेन तो नेगेटिव ही आता है, सो दैट्स वाई इट्स नेगेटिव, क्लियर, ओके, चलो फोर्थ वन, क्या दिया है फोर्थ के अंदर, इन क्वेश्चन नंबर फोर, देखो तो ये सारी फॉर्मूलाज हमें इनडायरेक्टली हेल्प करेगी, तो फोर्थ में क्या है कॉट, ओके कॉट इन टू ब्रैकेट 29 पाई बाय 4, चलो हम डायरेक्ट कर रहे हैं डायरेक्ट कॉट 5 बाय 4, राइट, तो 7 फोर जार 28, तो 7 पाई प्लस 5 बाय 4, क्योंकि इसका पेरियोडिक तो क्या है एन पाई है, तो एन पाई हो गया, ओके तो थीटा, तो ये रहा, तो क्या लिखोगे कॉट पाई बाय 4, बच्चो तो कॉट पाई बाय 4 क्या आ गया कॉट पाई बाय 4, तो 10 पाई बाय 4 है, तो कॉट पाई बाय 4 वर्स होगा पॉजिटिव, फिर से आपका वही प्रॉब्लम सर पॉजिटिव, तो 7 पाई प्लस पाई बाय 4, थर्ड क्वाड्रेंट, और थर्ड क्वाड्रेंट में तो क्वाड क्या होता है पॉजिटिव, राइट, ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 5, तो 5 इज अगेन सेक माइनस 19 पाई बाय 3, तो इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, तो कॉस कॉस माइनस एक्स इज इक्वल टू कॉस एक्स हो जाता है, तो सेक माइनस एक्स क्या होगा 1 अपॉन कॉस एक्स ही है, तो पॉजिटिव हो जाएगा, राइट, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो ओनली सेक, ओके 19 पाई बाय 3, अंडरस्टैंड, ओके तो यहाँ पे चलो सेक, तो ये कौन सी फॉर्मूला हुई, तो क्या सेक माइनस एक्स इज इक्वल टू सेक एक्स, राइट, मैंने कॉस के ऊपर से आपको समझाया वही, तो अब 5 है 19,
तो 19 मतलब 6 पाई प्लस पाई बाय 3 कितना हुआ 18, 18 प्लस 1 19, 19 पाई बाय 3, तो ये 2 पाई के फॉर्म में आ गया। तो इधर क्या हो गया sec पाई बाय 3, तो cos पाई बाय 3 कितना था cos 16, cos 16 1 बाय 2, तो sec कितना होगा 2। चलो क्लियर, अंडरस्टैंड ऑल द वैल्यूज, ओके बहुत आसान है। अब फिर से चलो 6 1, 6 में क्या दिया है हमें, तो 6 1 इज cosec, कितना है cosec माइनस 33 पाई बाय 4, राइट। कोई बात नहीं, cos क्या होता है माइनस साइन, तो ठीक उसी तरह cos का वही होगा, तो माइनस cosec 33 पाई बाय 4 बराबर। बच्चों समझ में आ रहा है ना, हाँ। तो यहाँ पे आप कर सकते हो माइनस, अब cosec तो एज इट इज इनटू ब्रैकेट पाई बाय 4 है, इधर 33 आ रहा है, राइट। तो क्या करेंगे 8 पाई प्लस पाई बाय 4, चेक करो 32 प्लस पाई 33, 33 पाई बाय 4, सो 2n पाई हो गया फॉर्मूला से 2n पाई। तो cosec क्या हो गया पाई बाय 4, cosec पाई बाय 4, तो साइन कितना होता है 1/√2, तो ठीक वैसे ये क्या होगा -√2। चलो गॉट इट, क्लियर। तो ऐसे हम लोग वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अब जब टेंथ में थे तब क्या करते थे, खाली ट्रिग्नोमेट्री बेस मतलब ट्राइंगल बेस था। अब आपने देखा कि बराबर कितना बड़ा एंगल पॉसिबल हो सकता है, ओके क्लॉक वाइज एंड एंटी क्लॉक वाइज, क्योंकि टेंथ में तो खाली पॉजिटिव एंगल्स ही आते थे। समझ में आ गया, ओके कॉपी दैट दिस। चलो कॉपी कर लिया, ओके। अब नेक्स्ट सेशंस के अंदर बच्चों हम लोग बहुत सारी ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलाज को डिराइव करेंगे, ओके बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर्मूला याद रखना और उसको डिराइव करना दोनों, और उसका यूज़ कैसे सम्स में सॉल्व करोगे वही एमसीक्यू में और जी में काम में आएगा। सो उसकी प्रैक्टिस लगातार करते रहो। बाय।